हेलो एवरीवन, तो स्वागत है मेरे इस चैनल पे आप लोगों को। और आज मैं बहुत परेशान हूँ क्योंकि मेरा जो है वाटर फिल्टर ख़राब हो चुका है। तो मेरे साथ तो अभी देख रहे हैं आप कि यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन आए हुए हैं और फिल्टर को चेक कर रहे हैं क्या प्रॉब्लम है।